नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ छोटी चिड़िया हैं वो आज पानी पीने के लिए आई हैं। तो हमारे यहाँ बहुत गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो इस वक्त गर्मी की वजह से छोटे बच्चे ये पानी पीने के लिए आ रहे हैं। दोनों भाई हैं, छोटे छोटे परिंदे। तो इनको ये पता नहीं है पानी कैसे पिया जाता है, लेकिन गर्मी में क्या करें। हमारे यहाँ टेम्परेचर आज 26 मई, टेम्परेचर है 48-49, बहुत ज़्यादा हीट है। तो ये दिन में लगभग 10-15 बार आ जाते हैं। दोनों भाई हैं छोटे छोटे। आपको मैं नज़दीक से बताता हूँ, ये देखिए। ये देखो, छोटा बच्चा है, पानी पी रहा है यहाँ से। गर्मी बहुत परेशान कर रही है, बहुत परेशान कर रही है गर्मी। देखिए, मेरे और मोबाइल की इसकी दूरी सिर्फ 6 इंच की है। देखिए कितना शानदार पक्षी है। छोटा बच्चा है, इसको ये भी पता नहीं है खतरा कुछ महसूस नहीं कर रहा है ये। क्यों, अभी तक इसको पता नहीं है कि खतरा क्या चीज़ होती है। मैं इतना नज़दीक से ले रहा हूँ, सिर्फ 4 इंच की दूरी है इसमें। देखिए कितना शानदार बच्चा है। और एक यहाँ पे है, कहाँ गया वो, यहीं था। अभी तो एक है, दूसरा कहाँ है? दूसरा उस तरफ है। चलो देखते हैं, आपको उसको भी दिखाता हूँ। वो उस तरफ बैठा, देखो, ये देखो। ये वो थोड़ा बड़ा है तो वो थोड़ा समझता है। ये छोटा परिंदा है, लेकिन बहुत शानदार है। ये देखिए कितना शानदार है। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर और लाइक करना, कमेंट में लिख के बताना कैसा लग रहा है आपको। चलो मैं इसको पकड़ के बताता हूँ आपको, इसको कैसे पकड़ा जाता है। जब पानी पीने लगता है तब इसको पकड़ा जाएगा। चलो, ये मुंडी अंदर डालेगा तब मैं इसको पकड़ लूँगा। इसको महसूस नहीं होगा कि कौन मुझे क्या कर रहा है, कैसे पकड़ रहा है। ज़रा सा चौकन्ना हो गया ये। देखिए मेरा हाथ नज़दीक जाने से उड़ गया और वहाँ जाके बैठ गया। देखो, यहाँ पे जाके बैठ गया है। फिर भी ये वापस आएगा यहाँ पे। बहुत छोटा है। और एक यहाँ पे आवाज़ कर रहा है, देखो आपको बताऊँ मैं। ये देखो, वो भी उड़ के वहाँ बैठ गया। वापस आएंगे ये भी, हम यहाँ पे आएंगे पानी पीने के लिए। चलो, आपको छोटे बच्चे से और भी भी इसकी मम्मी आएगी यहाँ पे, ध्यान रखना दोस्तों। यहाँ पे देखो खाना लेके बैठी है और आ गई है। कहाँ आ गई? इसकी मम्मी भी आ गई है मुझे लग रहा है।
रहा है। अभी वो आएगी, इसको खाना खिलाएगी। वो बच्चा वहाँ पे बैठा है और मम्मी को बोल रहा है कि मैं यहाँ हूँ। देखिए यहाँ बैठा है। इसकी मम्मी आ गई, इसको खाना खिला दिया और फिर साइड में बैठी है वगैरह। देख लो यहाँ पे बैठी है वो भी। चलो ज़रा नज़दीक जाके बताते आपको। उनका बच्चा एक नीचे बैठा है यहाँ पे, तो उसकी माँ खतरा महसूस करा रही है। बेटा तू भी ऊपर आ जा, यहाँ नीचे कोई भी खतरा रह सकता है, बिल्ली है वगैरह है। तो उसकी माँ कह रही है बेटा तू भी यहाँ आ जा ऊपर। देखो आवाज़ लगा रही है कि तू भी यहाँ आ जा बेटा इनके पास। चलो मैं उनको बैठाता हूँ। इसको खतरा महसूस होने नहीं दूंगा और इस तरफ तो मोबाइल रखूंगा और इस तरफ मैं हाथ डालूंगा तो क्या करेगा पता नहीं। चलो मैंने पकड़ लिया है। ये देखो वापस उड़ गया, मेरे हाथ से छूट गया है और वहाँ जाके बैठ गया है। देखो चलो जाते हैं, फिर देखते हैं, पकड़ के लाते हैं। बहुत गति से जा रहे। चलो चला गया वो तो।